देखिए ये है मेरा किचन गार्डन। आइए आपको आज इसकी सैर कराते हैं। ये एलोवेरा है, ये गेंदा के फूल बहुत ही मस्त और प्यारे लग रहे हैं। ये पालक देखिए, ये गोभी है, ये कुछ लहसुन भी लगाया हुआ है, ये बैंगन के पौधे हैं। बता सकते हैं ये किसके पौधे हैं? देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है। देखिए टमाटर का, ये टमाटर है और इसकी आप ऊंचाई देखिएगा, ये लगभग 10 फीट को क्रॉस कर चुका है। देखिए 10 फीट क्रॉस कर चुका है। काफ़ी अच्छी फल भी लगे हुए हैं और फ्लावरिंग भी काफ़ी हो रही है इसमें। लगभग ये 10 फीट इस देखिए ये दीवार है और इस दीवार को क्रॉस कर गया है ऊंचाई। ये धनिया है,